हाय अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। वेलकम इन माय अनदर व्लॉग ऑन यूट्यूब चैनल हिल लाइफ विद मादी। तो जनाब आज का सीन कुछ इस तरह है कि अभी मैं जा रहा हूँ कलर, और कलर थोड़ा सा काम है वो करना है, घर से साथ जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह रास्ते में आपको दूसरी साइड जो है, मतलब पहले हम गए थे ऊपर वाली साइड, गाँव वाली साइड, आज इस साइड जाएंगे सीधा नीचे। पहले मैं इधर गया था ऊपर वाली साइड, गाँव आपको दिखाया था। आज नीचे वाली साइड से दिखाऊंगा कि नीचे क्या सीन है। इंशाल्लाह आपको हर एक चीज़ दिखाएंगे, हम कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं। और ये चेक करें जी, हमारा स्पाटर किंग ऑफ द रोड खड़ा है, और इसका तो कोई मुकाबला नहीं है, आपको पता है 1 to 5 का। तो जनाब ये बोर्ड लगा हुआ नज़र आ रहा होगा आपको, ये है जी मदरसे का बोर्ड, डेरा गोंसिया मदरसे का नाम है। और पीर साहब अभी इधर नहीं होते, खुद गए हुए यूके में। तो जनाब ये जो आप इस टाइम देख रहे हैं, ये आटा चक्की सतवानी की माशाल्लाह बेहतरीन दाने पीस कर देते हैं। तो आपके लिए मैं थोड़ी देर रुक गया कि इस जगह की वीडियो बना लूं, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही प्यारा सीन आ रहा था। हर तरफ गंदम ही गंदम है, खेत ही खेत है और हरियाली ही हरियाली है। चेक करें जनाब। और इस जगह को हम अपनी पठवारी ज़ुबान में कहते हैं मैरा, ठीक है। हूँ बोलनी पैसी जी थोड़ी, इतनी उर्दू को नहीं है सांझी तो पठवारी भी इसकी आने जी मैरा। अब पता नहीं सारे यही कहते हैं, मैंने भी आपको बता दिया इस जगह का यही नाम है, ठीक है। मैरा उसको कहते हैं जहाँ पे मतलब आबादी वगैरह ना हो। और ये ऊपर गाँव है सारा, और ये रोड चेक करें माशाल्लाह। तो जनाब हम पहुंच चुके हैं बैंक चौक, और ये चेक करें जी सामने टेंट सर्विस। इस जगह का नाम मेरे ख्याल में तो बैंक चौक इसलिए रखा गया होगा कि यहाँ पे एक बैंक है, यूबीएल बैंक। और ये चेक करें जी बिल्कुल चौक के साथ ही है बैंक, आपको नज़र आ गया होगा। तो जनाब ये चेक करें, यहाँ पे शायद प्लाटिंग की जा रही है। और उसके बाद ये सामने आपको नज़र आ रहा है भट्ठा है ईंटों वाला, यहाँ पे ईंटें बनती हैं और यहाँ से ही ईंटें आगे मुख्तलिफ़ जगहों पे भेजी जाती हैं बना के, दुकानों पे और आपके घरों में जो ईंटें जाती हैं वो यहाँ से ही जाती हैं। तो ये आप देख रहे हैं जी, इसका नाम है लाला जी होटल, बहुत मशहूर होटल है इस इलाके का। और उसके बाद आगे आ जाता है जी वादी होटल, दोनों होटल बहुत ही मशहूर हैं। तो जनाब ये लग रहा होगा जैसे ये बाइक है, पर ये साइकिल है। और पाकिस्तान इतनी तरक्की कर गया है कि चेक करें जी, ऐसे लग रहा है जैसे बंदा बाइक पे जा रहा है।
इस साइड आप देख सकते हैं जी वो बच्चों का ग्राउंड है स्कूल का और खेल रहे हैं बच्चे। उसके साथ एक कार वाश और आगे आप देखते हैं जी तो ये चेक करें शाहीन स्कूल बहुत मशहूर स्कूल है इस इलाके का कल्लर साइदा का। और जनाब ये है शादी हाल कलर का बहुत मशहूर शादी हाल है रॉयल शादी हाल। और इसके साथ ही आगे जी टाइल्स का शोरूम्स हैं 2। तो जनाब सबसे पहला काम यही किया है पेट्रोल डलवाया है और अब पेट्रोल डलवा के चलते हैं आगे अपने काम पे जो हमने करना है। तो सबसे पहला काम मेरा यही था जी कि एमसीबी बैंक में चेक करना था कि बिल जमा हो रहे हैं कि नहीं, बिल जमा करवाना था। और अब चलते हैं बिल जमा करवाने, देखते हैं कि क्या बनता है। अब चलो जी जल्दी जल्दी चलते हैं। सिक्योरिटी वाले से मैंने पूछा है कि जमा हो रहे हैं कि नहीं, कह रहे हैं कि अंदर से पता कर लें। तो चलते हैं अंदर। तो जनाब वही हुआ हमारे साथ जिसका डर था, बिल नहीं जमा हो रहे थे, पता नहीं सर्वर डाउन है कह रहे हैं। इस टाइम हम खड़े हैं गुजर खान रोड पे और इधर हम आए हुए हैं जी फौजी फाउंडेशन हेल्थ क्लिनिकल है इधर, यहाँ से दवाइयाँ लेनी थी घर वालों की। तो अब चलते हैं अंदर। तो अंदर जाके कुछ ऐसा सीन नज़र आया मुझे, मैंने कहा आप लोगों को दिखा दूँ। अब हमारा काम हो गया, दवाई वगैरह ले ली, अब चलते हैं घर। जनाब मैंने कहा कि स्क्री बैंक में भी चेक कर लेते हैं बिल जमा कर रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ से भी ना का जवाब आया है और अब चलते हैं भाईजान घर। और ये रही जी बहुत ही मशहूर बेकरी सईद बेकरी। और ये राजी कलर का मशहूर माल और जी माल। और ये सीधी रोड चली जाती है जी दान गली और उसके बाद इस रोड का नाम है डुडियाल रोड, सीधी जाकर कश्मीर भी लगती है। और ये सामने है जी PSO पंप और इसके बिल्कुल ही सामने है बाईपास कलर रोड जाती है, ये सीधी रावलपिंडी वाली साइड पे। अच्छा जी जनाब, तो ये जो सामने आप देख रहे हैं ये शादी हाल है। सतवानी से थोड़ा सा नीचे आए तो बैंक चौक के साथ ही है बिल्कुल। और ये आप इस टाइम देख सकते हैं कि ये जो जगह है ये जी इसको कहते हैं जी काली कब्रें, उर्दू में काली कब्रें और पटवारी में कहते हैं जी कालियाँ कब्रां। तो जनाब अभी ये हालत है मेरी, पता नहीं मैं कैसा नज़र आ रहा हूँगा क्योंकि बाइक पे आपको पता है हालत इंसान की कैसी हो जाती है। तो इस दरबार के बारे में मैं आपको कुछ और बताता चलूँ जी। तो कहते हैं कि यहाँ की जो मिट्टी या खाक अगर वो इंसान खा ले तो खांसी की जो मर्ज़ है वो नहीं रहती इंसान को। अब पता नहीं या होता है ये काम या नहीं होता, पर कहते हैं। तो जनाब मैं ख़ुद आज पहली बार आया हूँ, उतरा हूँ और देखने लगा हूँ। और ये चेक करें जी, वाह कच्ची कब्रें हैं जी पुरानी। और ये दरबार है, ये कोई अल्लाह के वली होंगे। तो कहते हैं जी कि इनकी खाक जो है वो अगर इंसान खा ले तो खांसी की मर्द नहीं रहती। तो भाई मैं अपने घर आ गया था अपना काम तमाम करके ख़त्म करके, और अभी शाम का टाइम है। तो कल मैंने एक चीज़ मिस कर दी थी, आई एम सॉरी। अच्छा जी, तो आपको मैं
इस पौधे के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ कि इसका नाम क्या है। ठीक, तो जनाब इसको हमारी पठवारी ज़ुबान में कहते हैं बैकड़। और इस पौधे के जो पत्ते हैं अगर इनको कूट के इनका जूस निकाला जाए और वो बंदा पिए तो उससे ये होता है कि जो मतलब मीठी चीज़ें खाने की वजह से बीमारियां होती हैं ना, मुंह इंसान का ख़राब हो जाता है, छाले वगैरह निकलते हैं, वो सब कुछ ठीक हो जाता है। और इसके अलावा इससे मैदा जो है इंसान का वो भी ठीक रहता है। तो भाईजान मैं आपको अभी व्यू चेक करवाता हूँ सूरज का। माशाल्लाह इतना प्यारा लग रहा है ना कि आप सोच नहीं सकते। ये चेक करें माशाल्लाह कितनी प्यारी शाम, सूरज डूब रहा है और कितना प्यारा व्यू आ रहा है। और चलें अभी आज जुमरात का दिन था तो दरबार चलते हैं, दुआ वगैरह कर लेंगे और आपके लिए भी दुआ मांग लूँगा मैं, किसी की कोई विश हुई तो बताना। और इस साइड सूरज चेक करें और ये दरबार का मंज़र चेक करें जी। अभी अंदर कुछ बंदे गए हुए हैं, वो बाहर निकलें तो फिर मैं चलता हूँ अंदर। तो जनाब अभी आपको मैं अंदर से दरबार दिखाता हूँ कि अंदर से कैसा मंज़र नज़र आता है। तो जनाब अंदर से कुछ ऐसा मंज़र पेश कर रही है दरबार। ये चेक करें, बाबा अब्दुल्ला फ़कीर रहमतुल्लाह अलैह। और ये मैंने आपको बताया कि ये भी इन्होंने बनवाई है, तो फ़िलहाल वैसी तैयार नहीं है जैसी होनी चाहिए थी। इंशाल्लाह अल्लाह का करम हुआ तो जल्द ये भी बाकी दरबारों की तरह बहुत अच्छी हो जाएगी। अब मैंने तो दुआ मांग लिया आप लोगों के लिए भी और अपने लिए भी, और अब चलते हैं। तो ये गेट बंद करने का मकसद यही था कि माल मवेशी अंदर ना जाएं। हम मालूम है तेरे बाप को मत। और ये चेक करें सूरज मामू भी डूब चुके हैं और गायब हो चुके हैं। अब हम भी होते हैं गायब और आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। आप लोगों को अगर आज की वीडियो मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को और वीडियो मेरी आगे शेयर करें। आपने बस सपोर्ट करनी है भाई की, और कुछ नहीं करना। सपोर्ट करें, मैं इंशाल्लाह इससे भी अच्छी वीडियो मज़ीद बनाकर आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो जनाब आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। तब तक के लिए हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।